السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. میرے دینی اور اسلامی بھائیوں اور میری ماں اور بہنوں، وقت کافی گزر چکا ہے لیکن مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے اس گاؤں میں آ کر اور آپ کی اس مجلس کو دیکھ کر. ماشاءاللہ بہت الحمدللہ بہت سارے لوگ شریک ہیں اس اجتماع کے اندر، اس مجلس کے اندر. اس لیے مجھے آپ حضرات کو دیکھ کر کے بڑی خوشی ہو رہی ہے اور بہت اطمینان اور سکون سے آپ بیٹھے ہوئے ہیں، اور جو بھی باتیں کتاب و سنت کی روشنی میں ہو رہی ہیں آپ ان کو بغور سماعت فرما رہے ہیں. بس اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اور آپ سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. حضرات، یہ ہم سب کو پتہ ہے کہ جو بھی ہم نیک اعمال کرتے ہیں اس دنیا کے اندر، جو بھی ہم محنت کرتے ہیں یا اللہ تعالی کی عبادت کرتے ہیں یا دنیا کا کوئی بھی کام ہم کتاب و سنت کے مطابق کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یعنی چاہے وہ عبادات سے تعلق رکھتی ہوں یا معاملات سے، ہم سب کا مقصد کیا ہے؟ ہم سب کا مقصد ایک ہے اور وہ یہ ہے کہ ہم جہنم سے بچ جائیں اور جنت کے مستحق بن جائیں. بس یہی ایک مقصد ہے. ابھی جو یہ تقریر بھی ہو رہی ہے، ہم لوگ قرآن و سنت کی باتیں سن رہے ہیں اور انشاءاللہ ہم اس پر عمل کریں گے. ہمارا مقصد کیا ہے؟ کہ ہم اللہ کے عذاب سے بچ جائیں، جہنم سے بچ جائیں اور جنت کے مستحق ہو جائیں. بس یہی ایک مقصد ہے. اور کامیاب کون ہے؟ کامیاب وہی شخص ہے جو جہنم سے بچا دیا جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے. کیا اس میں کوئی شبہ ہے؟ اگر شبہ ہے تو رب العالمین کا کلام سنیے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز، کہ جو شخص، اللہ نے فرمایا کہ جو شخص جہنم سے بچا دیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ کامیاب ہو گیا. جی، یہی کامیابی. تو اس کامیابی کو ہم کیسے حاصل کریں گے؟ جہنم کے عذاب سے کیسے بچ سکتے ہیں؟ اور جہنم کیا بلا ہے؟ جہنم کیا چیز ہے؟ اور اس سے بچنے کی کیا صورتیں ہو سکتی ہیں؟ انہی چند چیزوں کے تعلق سے بہت مختصر باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اور اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ تعالی آپ جس طرح بغور سن رہے ہیں آپ سنیں گے اور یقیناً ان باتوں پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے. بچوں سے میری گزارش ہے کہ بچے خاموشی کے ساتھ باتیں سنیں اور لوگوں کو سننے کا موقع دیں، خواہ ان کو سمجھ میں آئے نہ آئے، لیکن خاموشی برتیں تاکہ جو لوگ سن رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں، ان کو سمجھنے کا موقع ملے. حضرات، میں نے ایک آیت کریمہ کی تلاوت کی آپ کے سامنے. اس آیت کو آپ نے بارہا سنا ہوگا، لیکن میں آپ کو غور کرنے کا موقع دیتا ہوں کہ اس آیت میں اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا. جی، سب سے پہلے اللہ رب العالمین نے سارے ایمان والوں کو خطاب کیا ہے. جی، اس آیت میں اللہ نے ایمان والوں کو خطاب کیا ہے اور یہ فرمایا کہ اے ایمان والو، تم اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو، اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ، جس آگ کے ایندھن یا جس آگ میں جلنے والے انسان ہوں گے اور پتھر ہوں گے، اور اس آگ پہ ایسے فرشتے مقرر ہوں گے جو بڑے مضبوط اور سخت دل ہوں گے. وہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کریں گے، وہ وہی کریں گے
जिनका उनको जिस चीज़ का उनको हुक्म दिया जाएगा। इस आयत पे गौर कीजिए, सबसे पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ईमान के वालों को से खिताब करते हुए फरमाया कि तुम लोग अपने आप को आग से बचाओ, और फिर फरमाया कि अपने अहलोयाल को, अपने घर वालों को आग से बचाओ। यानी दो जिम्मेदारियां अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दी हैं। पहली जिम्मेदारी है कि हम खुद अपने आप को उस आग से बचाएं, जिस आग से मुराद कौन सी आग है, जहन्नम की आग, उस आग से अपने आप को बचाएं, पहली जिम्मेदारी। और दूसरी जिम्मेदारी कि अपने बाल बच्चों को, अपने घर वालों को उस आग से बचाओ। तो वो कौन सी आग है, सबसे पहले हम आग को जानना चाहते हैं कि वो आग, ये तो मुसल्लम है कि जहन्नम की आग है, लेकिन वो आग है कैसी, इसको जानना चाहिए। हम लोग सुनते रहते हैं कि जहन्नम जहन्नम, लेकिन इस पर गौर नहीं करते हैं कि जहन्नम में क्या है। मेरे भाई, आपको पता होना चाहिए कि जहन्नम में शदीद आग, सख्त आग है, निहायत गर्म आग है। ऐसी आग दुनिया के अंदर नहीं है, ऐसी आग दुनिया के अंदर नहीं है। इस आग की कैफियत के सिलसिले में खुद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि नारुल्लाहिल मुकदह अल्लती तत्तलिउ अलल अफिदा इन्नहा अलैहि मुसदा। सुनिए वो आग कैसी होगी, जिस आग से अल्लाह ने बचने का हुक्म दिया है ना, और हम लोग सुनते हैं लेकिन उस आग पे गौर नहीं करते, वैसी आग दुनिया के अंदर नहीं पाई जाती है। जी, अल्लाह ताला ने खुद फरमाया कि वो आग अल्लाह ताला की दहकाई हुई आग होगी। अल्लाह अकबर, किसकी दहकाई हुई, अल्लाह रब्बुल आलमीन की दहकाई हुई आग होगी जो दिलों तक पहुँच जाएगी। दिलों तक पहुंचने का मतलब यह है कि दिल तक वो आग पहुंचेगी, लेकिन इंसान मरेगा नहीं। और वह इन हाली मूसदा, और वो जहन्नम जहन्नमियों पे बंद होगी, लोगों को जहन्नम में डालकर जहन्नम को बंद कर दिया जाएगा। उस आग में डाल करके लोगों को, जहन्नमियों को डाल करके जहन्नम को बंद कर दिया जाएगा। देखा आपने, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह की दहकाई हुई आग होगी, इसकी तफसीर हदीस के अंदर मौजूद है, इसकी तफसीर हदीस मौजूद है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये आग 3000 साल दहकाई गई है। जी, बहुत आसान नहीं है, हम लोग जितना आसान समझते हैं ना, वो आसान नहीं है। दुनिया की आग का एक चिंगारी पड़ जाए बदन पे तो इंसान बिलबिला उठता है, नहीं बर्दाश्त कर पाता है दुनिया की आग की चिंगारी को। लेकिन वो आग कैसी होगी, अल्लाह ने खुद फरमाया कि वो आग अल्लाह की दहकाई हुई आग होगी। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि वो आग 3000 साल दहकाई गई है। 1000 साल दहकाई गई तो आग, उस आग का रंग सुर्ख हो गया। फिर 1000 साल दहकाई गई तो उस आग, वो आग कैसी हो गई, सफ़ेद हो गई। फिर उस आग को 1000 साल दहकाया गया तो वो आग काली हो गई। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि वो आग कैसी है, कल लैल मुदलिम, तारीख रात की तरह तारीख, तारीख आग होगी। जी, अब आप अंदाज़ा कर लीजिए कि अल्लाह ताला की तरफ से दहकाई हुई आग, और वो भी 3000 साल दहकाई हुई आग, वो कैसी हो। आज हम और आप अल्लाह से डरते नहीं हैं, आज का इंसान अल्लाह से नहीं डरता है, लोगों से डरता है, दुनिया वालों से डरता है, अल्लाह से नहीं डरता है। जी, और आप यकीन कर लीजिए, बगैर अल्लाह से डरे हुए जहन्नम से इंसान नहीं बच सकता। मैं बताऊंगा अभी कि जहन्नमी कौन है, बताऊंगा मैं हदीस और कुरान की रोशनी में। मैं पहले ये बताना चाहता हूँ कि वह आग 3000 साल की दहकाई हुई आग होगी, वो कैसी होगी, जरा आप अंदाज़ा कर ले, जिसमें हम और आप जाने के लिए तैयार हैं। आज का इंसान जो है ना, उसमें जाने के लिए तैयार है, और अकेले नहीं, अपनी पूरी फैमिली को लेकर तैयार, जाने के लिए तैयार है कि नहीं। सही बात है, आप इसको माने ना माने, आज का हाल मुसलमानों का ये हाल है कि गार्जियन भी
दीन से दूर है और उसका घराना भी दीन से दूर है और समझाने पर उसको समझ में नहीं आता है तो आखिर वो क्या चाहता है? अगर जन्नत मतलूब है, जहन्नम से दूरी मतलूब है, तो फिर कैसे वो अनसुनी कर रहा है? तो आज का इंसान जहन्नम को नहीं समझ रहा है और उसमें कूदने के लिए तैयार है और अकेले नहीं पूरी फैमिली को लेकर के। बहर आगे चलते हैं और एक और भी मुस्लिम शरीफ की रवायत है, नहीं बुखारी मुस्लिम दोनों की रवायत है, उसमें क्या है? नबी करीम सल्लम ने इरशाद फरमाया कि ना रुकुम हादही यूकिदु बनु आदम जुज उन वाहिद मिन सबई न जुजान मिन नारे जहां। नबी सल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये आग जिसको तुम लोग जलाते हो, आदम की औलाद जलाती है, ये उस आग का एक हिस्सा है 70 हिस्सों में से, एक हिस्सा है 70 हिस्सों में से। सहाबे कराम भी हम लोगों की तरह इंसान ही थे, कोई फरिश्ता नहीं थे। सहाबे कराम ने कहा कि वल्लाह इन्ना लकाफी, अल्लाह की कसम ए नबी, ए अल्लाह के रसूल, यही आग काफ़ी है, इसको हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो आपने फरमाया कि वही नहाता फदरू बेती सती व सीती नजुजन मिन्ना रिकुमा दही, कि वो आग जो होगी इस आग से 69 दर्जा गर्मी में बढ़ी हुई होगी, 69 दर्जा गर्मी में बढ़ी हुई होगी और हर दर्जे की गर्मी इसी आग की तरह होगी। अब जरा मनाई बताइए, सबको मिलाकर, तमाम दर्जों को मिलाकर के, तमाम हिस्सों को मिलाकर के उस आग की सख्ती कितनी। उस आग में इंसान को डाला जाएगा, अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, कूद फन्नास वल हिजारा, इस आयत में जो मैंने पहले पढ़ी है कि उसमें जलने वाले इंसान होंगे और पत्थर होंगे। पत्थर से मुराद जिनकी पूजा होती है ना, वो पत्थर, और इंसान, नाश से मुराद हम लोग इंसान, जलने वाले वो होंगे, बर्दाश्त कर लेंगे हम लोग। आज मौलाना साहब की तकदीर समझ में नहीं आ रही है जी, शादी ब्याह हो रही है, अपने मनमानी होती है, और मौलाना को पकड़ के ले जाओ निकाह पढ़ा दें। अरे तुम पागल हो, क्यों नहीं निकाह पढ़ा लेते हो? जब अपने मनमानी निकाह करते हो तो खुद निकाह पढ़ा लो ना, मौलाना साहब को बुलाने की क्या जरूरत है? ये बहुत बड़ा आलमिया है मेरे भाई, जन्नत ऐसे ही नहीं मिल सकती है। अपने मनमानी हम लोग करें और जन्नत के हकदार बने और जन्नत की उम्मीद रखें, ऐसा हो सकता है? शादी में कोई खर्च ही नहीं है, मैंने बताया ना मौलाना साहब ने कि एक मोहर की रकम, बस मोहर, और फिर हस्ब इस्तेआत वलीमा, यही खर्च, बाकी कुछ है ही नहीं है। और लड़की का तो कोई खर्च नहीं है, ये लड़के का एक थोड़ा सा खर्च है और लड़की का कोई खर्च नहीं, और तुम बेतहाशा माल खर्च करते हो, अल्लाह की नाफरमानी करते हो। तो अल्लाह की नाफरमानी करके और रस्म व रवाज की पाबंदी करके, हिंदुओं की गैर कौमों की मुशाबत अख्तियार करके हम क्या बन रहे हैं? जन्नत के मुस्तहिक बन रहे हैं और जहन्नम से दूरी अख्तियार कर रहे हैं? नहीं, ऐसा नहीं होगा। बहरहाल मेरे भाई और आगे चलते हैं, इसी जहन्नम में इंसानों को डाला जाएगा जिसकी आग की कैफियत ये होगी। और आगे चलिए, सबसे हल्का जहन्नमी, सबसे हल्का जहन्नमी कौन होगा जी? ये तो बहुत बड़ा जहन्नमी होगा कि जहन्नम में डाल करके उसको जो है ना, और जहन्नम को बंद कर, जब क्या समझना इस चीज़ को, इस आग में अगर किसी को डाल दिया जाता है उसकी क्या कैफियत होती है? मैं बताऊँ आपको, एक मोबाइल पर एक ये आया था, मौलाना अबुल हयात साहब एक हैं चंदन बारा को, उन्होंने मुझे दिखाया, एक मंजर दिखाया, रोंगटे खड़े हो जाएंगे मेरे भाई जी। हम लोग समझते नहीं, गौर नहीं करते हैं, अगर गौर करे तो इंसान रोने लगे, जहन्नम का जिक्र सुनकर के इंसान रोने लगे। और आपने हदीस नहीं सुनी है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि लौराए तुम्हाराई तू लजहिक तुम कलीलो वाला बकई तुम कैसे अड़ा। आपने फरमाया था कि जिस चीज को मैंने देखा है अगर तुम लोग देख लेते तो ज्यादा रोते और कम हंसते, ये आपने फरमाया। सहाबे कराम ने कहा, सहाबे कराम हम लोगों की तरह नहीं थे जी, उनका ईमान बहुत मजबूत था, ऐसा नहीं कि वहां साहब ने कुछ बयान किया सुनकर चल दिए, नहीं, पूछा कि अल्लाह के रसूल आपने क्या देखा है, कि आप इस तरह की बात, आपने कौन सी चीज देखी है? तो आपने फरमाया था राय तू जन्नत व नार, मैंने जन्नत और जहन्नम देखा। जब आपने फरमाया कि मैंने जन्नत और जहन्नम देखा है तो सहाबे कराम ने अपने चेहरे को ढांक लिया और सब रोने लगे जी। ये हदीस है, मुस्लिम शरीफ की रवायत है ये।
सहाबे कराम सब के सामने चेहरे को ढांक कर रोने लगे। जी वो ईमान था। और आज कोई फिक्र नहीं है जहन्नम क्या है जन्नत क्या है, जो मन में आए करो, जो जिस चीज की जरूरत है कर लो, देखा जाएगा बाद में। मौलाना साहब काम ही कहना है। मौलाना साहब की मिसाल आपको पता नहीं है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मिसाल दिया था कि मेरी और तुम लोगों की मिसाल क्या है, मेरी और तुम लोगों की मिसाल क्या है। आपने फरमाया कि कैसे आदमी की तरह है जिसने आग को जलाया, जिसने आग को जलाया और फतिंगे कीड़े आकर पड़ने लगे, है ना, कितना हो रोकेंगे लेकिन कीड़े और फतिंगे पड़ेंगे कि नहीं। वही हाल तुम लोगों का है, मैं तुम लोगों के कमर पकड़ कर खींच रहा हूं जहन्नम से और तुम लोग कूदने के लिए तैयार हो। तो आज मौलाना लोग जो है ना, जो स्टेनों से बोल रहे हैं, वो आपको जहन्नम से खींचने के लिए, जहन्नम से दूर करने की कोशिश कर रहे हैं। आप उनकी इज्जत कीजिए, उनका एहतराम कीजिए, उनकी बातें सुनिए, समझ रहे हैं, आपके फायदे के लिए वो बोल रहे हैं, वरना कोई जरूरत नहीं है इसकी। तो बहरहाल मेरे भाई मैं दूर चला गया। मैं ये कह रहा था कि सबसे हल्का दर्जे का जहन्नमी कौन होगा। तो इस सिलसिले में हदीस आती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सबसे हल्का जहन्नमी वो होगा जिसके पांव में आग की जूती और आग का तस्मा पहना दिया जाएगा, जिससे उसका दिमाग खौलता रहेगा, जिससे उसका दिमाग खौलता रहेगा। गौर कीजिए, मामला बहुत मुश्किल है। आसान जितना आसान हम लोग समझते हैं ना, आसान नहीं है। जरा गौर कीजिए, आग की जूती पहना दी जाए आपको, हल्का दर्जे की जहन्नमी है ना, और आग का तस्मा पहना दिया जाए, यगली मिन्हा दिमागहु, जिससे उसका दिमाग खौलता रहेगा, क्या कंडीशन होगी। और वो समझेगा कि सबसे भारी अजाब हम ही को हो रहा है, हालांकि सबसे हल्का अजाब उसको हो रहा होगा। इस सिलसिले में अबू तालिब जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे, उनके बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबसे हल्का अजाब उनको होगा, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमेशा उन्होंने रियायत की और आप पर रहम करम किया, आप उनके शफकत में रहे अपने चचा के। तो इसलिए अल्लाह ताला उसके बदले में सबसे हल्का अजाब उनको देगा, और हल्का अजाब यही देगा उनको कि आग की जूती पहना दी जाएगी जिससे उनका दिमाग खौलता रहेगा। जी हम लोग बर्दाश्त कर लेंगे, आज का इंसान बर्दाश्त कर लेगा। मेरे भाई मामला देखिए समझने की है, खाली तकरीर सुनने से नहीं होता है, समझने की है। उस जहन्नम की आग से हम कैसे बच सकते हैं। एक और हदीस सुनाता हूँ आपको, देख रहे हैं ठंडी पड़ रही है, कितनी ठंडी पड़ रही है, सब लोग ठिठुर रहे हैं, असल परेशान है कि नहीं, और कभी कितनी गर्मी होती है, इंसान परेशान हो जाता है, पसीना में शराबोर हो जाता है और लू चलने लगती है, क्या वजह है इसकी, इसकी वजह क्या है। इसकी वजह हदीस के अंदर मौजूद है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, तो बुरारा की हदीस है कि इश्तकत नारु इला रब्बिहा, जहन्नम ने अपने रब से कंप्लेन किया, शिकायत किया, किस चीज की, जहन्नम ने अपने रब से रब्बुल आलमीन से शिकायत किया कि मेरी गर्मी बहुत बढ़ गई है, जी मेरी गर्मी बहुत बढ़ गई है, इतनी बढ़ गई है, फाकल बादहु बादा, कि हमारे ही बाद हिस्से को खा जाते हैं। तो फाजिन अला बिन अफसईन, हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने दो सांस की इजाजत दी, जहन्नम को दो सांस की इजाजत दी। जी तो जी हाँ, नफसन फी सैफ व नफसन फी शिता, दो बार अल्लाह ने सांस लेने की इजाजत दी, एक बार गर्मी में और एक बार ठंडी में। गर्मी में जहन्नम सांस छोड़ती है, जहां गर्मी फैल जाती है, और ठंडी में सांस खींचती है, सर्दी फैल जाती है। नबी सल्लम ने फरमाया कि फाशद मतजदून मन हर व अशद मतजदून मन जमहरीर, आपने ये बयान, मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ, आप सल्लम ने इरशाद फरमाया कि इसी वजह से तुम लोग जो है ना सख्त गर्मी महसूस करते हो या सख्त ठंडी महसूस करते हो, या जहन्नम के सांस की वजह से। तो देखा आपने कैसी जहन्नम है और ये कैसी आग है कि उसके सांस छोड़ने पर इतनी गर्मी लगती है, लू चलने लगती है, और सांस खींच लेती है तो इस सर्दी से हम लोग परेशान हैं। जी
तो ये वो जहन्नम है मेरे भाई। मैं बताना आपको चाहूँगा दूसरी चीज़। ये तो जहन्नम आग के बारे में अल्लाह ने फरमाया कि आग से बचो, मैंने आग की तफसील बयान कर दी। अल्लाह ने फरमाया कि आग से बचो, अपने आप को बचाओ और अपने बाल बच्चों को बचाओ। तो सबसे पहले अपने आप को बचाना है। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कैसे हम जहन्नम की आग से बच सकते हैं, एक बहुत बड़ा सवाल है ये। और ये सवाल हमारे जहन दिमाग में होना चाहिए कि हम जहन्नम की एक कैफियत है तो जहन्नम से हम बच कैसे सकते हैं। अल्लाह ने फरमाया कि अपने आप को बचा लो, तो बचाने की क्या सूरत होगी? जाहिर है आप जवाब आपके पास है, जवाब आप जानते हैं, जवाब उसका बिल्कुल आसान है। जवाब यही है कि हम अपनी जिंदगी को इस्लाम की तालीमात के मुताबिक बना लें, है ना, जहन्नम से बच जाएंगे। अल्लाह ने जिस मकसद के लिए पैदा किया है और वो मकसद क्या है? इबादत है। इबादत पर हम लोग अपनी ज़िंदगी को उधार लें, इबादत के लिए अपनी ज़िंदगी को इख्तियार कर लें, अपनी ज़िंदगी में इबादत ले आए, जिस इबादत के लिए अल्लाह ने हमको पैदा किया है, जहन्नम से बच जाएंगे। बचेंगे कि नहीं? तो सुनिए, ये तो मेरी, मैंने कह दिया ना, कुरान क्या कहता है सुनिए। कुरान में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि फअम्मा मन तगा वआसर अलहयात अद्दुनिया फइनल जहीम हियल मावा। अल्लाह ने फरमाया कि जो शख्स सरकशी करेगा, नाफरमानी करेगा और दुनिया की जिंदगी को आखिरत की जिंदगी पर तरजीह देगा। क्या मतलब तरजीह देने का? तरजीह देने का मतलब ये है कि आखिरत को छोड़ करके दुनिया को इख्तियार कर लेगा जी, उसका ठिकाना क्या है? फाइनल जहीम हियल मावा, उसका ठिकाना जहन्नम। देख लिया आपने, जो अल्लाह की नाफरमानी करेगा, अपनी जिंदगी को आखिरत की, दुनिया की जिंदगी को आखिरत की जिंदगी पर तरजीह देगा, आगे रखेगा जी, जिस तरह आज का इंसान कर रहा है कि अल्लाह रसूल का हुक्म कुछ भी हो, जैसा वक्त आया कर लो, देखा जाएगा बाद में। ऐसा ही होता है, चाहे झूठ बोलना हो, झूठी गवाही देना हो, शादी ब्याह करना हो, कोई भी मामला कर लो, देखा जाएगा, है ना। अल्लाह ने क्या फरमाया, रसूलुल्लाह ने क्या फरमाया, या आपका तरीका क्या, इसे कोई मतलब नहीं, है ना। तो यही हुआ आखिरत पर दुनिया की जिंदगी को तरजीह देना। दूसरे लफ्जों में मैं ये कहता हूँ, सुन लीजिए, समाज मेंटेन करना जी, समाज मेंटेन करना। समाज मेंटेन करने में किताब व सुन्नत की मुखालफत अगर लाजिम आती है और उस समाज को अगर मेंटेन करता है लोगों की नाराजगी की वजह से, जिस तरह आज किया जा रहा है, वो इस आयत की जद में आएगा। आएगा कि नहीं आएगा? जरूर आएगा मेरे भाई। तो इसीलिए समाज मेंटेन ना करें, हम लोग कुरान और सुन्नत की इत्तबा करें। ये तो अल्लाह का शुक्र है कि हम लोगों को अल्लाह ने अहले हदीस बनाया जी, ये अल्लाह का बहुत बड़ा करम है। और हकीकत बता रहा हूँ मैं आपको, मैं हनफी का बेटा हूँ, मुझे इतनी खुशी होती है, मुझे बहुत खुशी होती है कि अल्लाह ने मुझे अहले हदीस बना दिया। अगर अहले हदीस नहीं होता तो पता नहीं कहाँ टामक टोइयां मारता रहता जी, किसके कितने लोगों को गुमराह करता रहता। लेकिन अल्लाह ने मुझे हिदायत दी और मैं अहले हदीस हो गया, मुझे बेहद खुशी होती है जी। और मैं यही समझता हूँ कि अल्लाह ने इसी अहले हदीसियत के कबूल करने की वजह से अल्लाह ने मुझे मदीना सिटी तक पहुँचाया, मदीना सिटी तक अल्लाह ने मुझे पहुँचाया। मैं इसी के बरकत समझता हूँ, अहले हदीस होने की बरकत है। हनफी होता तो मदीना चला जाता। एक खुशी, दूसरी खुशी क्या होती है भी सुन लीजिए। दूसरी खुशी मुझे बेहद होती ये होती है कि अल्लाह ने मुझे कुछ इल्म से नवाजा है, अल्लाह ने मुझे कुछ इल्म से नवाजा है। मैं इल्म की रोशनी में कोई काम करने की या कोई बात कहने की कोशिश करता हूँ, ये मुझे बेहद खुशी होती है। मैं तारीकी में नहीं हूँ, अल्लाह ने मुझे कुछ रोशनी दी है, कम ही सही, लेकिन मैं उस रोशनी में काम करने की कोशिश करता हूँ या कोई बात कहने की कोशिश करता हूँ, ये अल्लाह का करम है। एक जाहिल आदमी जिसने दीन को नहीं सीखा है, किताब व सुन्नत से जाहिल है, वो तारीकी में है, कभी उसका पांव फिसल सकता है। मैं बताऊंगा, इस मौजू पे आऊंगा अभी थोड़ी देर के बाद, ठीक है। तो ये बात मेरी, मेरे भाई ये बात हुई कि जन्नती कौन होगा, जहन्नम, जन्नती कौन होगा, ये तो जहन्नमी के बारे में। वअम्मा मन खाफ मकाम रब्बिही वनहा नफ्स अनिल हवा फइन्नल जन्नत हियल मावा। अल्लाह ने जन्नती का भी जिक्र किया, क्योंकि जन्नती कौन होगा, वो शख्स जो अल्लाह के पास खड़े होने से डरता है
और डर करके नेक अमल करता है, अल्लाह के रसूल के हुक्म के मुताबिक अमल करता है जी। और वमन खा मकाम रबी उन्हन अनिल हवा फमन खाब मकाम रबी उन्हन नफ्स अनिल हवा, और अपने नफ्स को बुराइयों से रोक लिया, अपने ज़िंदगी को अल्लाह के रसूल के हुक्म के ताबे कर लिया और बुराइयों से बुरे ख्वाहिशात से बुरे तरीक़ों से बाज आ गया, अपने नफ्स को रोक लिया, वो जन्नती है। उसका ठिकाना क्या है? जन्नती है। अल्लाहु अकबर। तो आज हम कितना रोक रहे हैं हम सबको मालूम है, हम लोग कितना अल्लाह से डरते हैं और अपने नफ्स को बुराइयों से कितना रोकते हैं ये कहने की बात नहीं है, हर आदमी को मालूम है। अगर हम गरिमान में मुँह डाल करके सोचें तो हमको समझ में बात आ जाएगी। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ये बात फरमाई है, जहन्नमी कौन होगा? सुनिए एक हदीस आती है कि कुल्लुतुल्लिन जवाजिन मुस्तकबिलिन, आपने एक बार बयान फरमाया था कि क्या मैं तुमको जन्नतियों के बारे में न बताऊं और जहन्नमियों के बारे में न बताऊं? फिर आपने बताया था जन्नती कौन होगा, जहन्नमी कौन होगा। सुन लीजिए, जन्नती कौन होगा? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुल्लु ज़ईफिन मुतज़ाफिन लौ अक़सम अल्लाह ला बर्रहु। अल्लाहु अकबर। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नती कौन होगा, सुनिए, अगर जन्नत चाहिए तो सुन लीजिए, कि हर कमज़ोर आदमी और जिसको कमज़ोर समझा जाता है जी, हर गरीब आदमी फक्कर आदमी जिसको जिसकी कोई अहमियत नहीं समाज के अंदर, जिसको नहीं कहीं बुलाया जाता है, जिसको कोई नहीं कुछ वैल्यू देता है, हर कमज़ोर आदमी और जिसको कमज़ोर समझा जाता है लेकिन वो अल्लाह से डरने वाला मुत्तकी परहेजगार है, लौ अक़सम अल्लाह ला बर्रहु, अगर वो कसम खा ले तो अल्लाह उसकी कसम पूरी कर दे, ऐसा नेक है मुत्तकी परहेजगार है कि अगर वो कसम खा ले तो अल्लाह उसकी कसम पूरी कर दे, ऐसा आदमी है वो जन्नती होगा। गरचे समाज में कोई उसका वैल्यू नहीं है, गरीब आदमी है, फक्कड़ है, उसको कोई नहीं पूछता है, लेकिन अल्लाह से डरने वाला है मुत्तकी परहेजगार वो जन्नती है। और जहन्नमी कौन होगा? कुल्लुतुल्लिन जवाजिन मुस्तकबिरिन, मुस्तकबिरिन, हर सरकश हर नाफरमान शख्स और तकब्बुर और घमंड करने वाला और तकब्बुर और घमंड से चलने वाला ये जहन्नमी है। अल्लाहु अकबर। तो आज तकब्बुरी तो है कि अल्लाह अजान हो रही है हमको कोई मतलब नहीं मस्जिद से, ये तकब्बुरी तो है कि अल्लाह रसूल की बातें सुनाई जा रही हैं और हम सुन करके अनसुनी कर रहे हैं, ये क्या है? ये तकब्बुर है, ये घमंड है जी। तो बहरहाल मेरे भाई, मैं बात को लंबी नहीं करना चाहता हूँ, आप मुझे माफ़ भी कर कीजिएगा, ये हमेशा मौका नहीं मिलता है, कुछ और बोलों की ख़त्म कर दूँ, है ना, कुछ और सब्र कीजिए तो फ़ायदा होगा आपको। नहीं चाहते हैं तो मैं बंद कर सकता हूँ, लेकिन मैं एक चीज़ को बयान किया हूँ अभी, क्या? एक जिम्मेदारी, अपने आप को जहन्नम से कैसे बचाएं, ठीक है, ये बात हो गई। दूसरी बात क्या है हमारी? अल्लाह ने फरमाया कि वाहली कुम नारा, अपने अहलोयाल को जहन्नम की आग से बचाओ, ये कैसे होगा? यहाँ तो दोनों जिम्मेदारी है ना, एक जिम्मेदारी ये है कि हम अपने आप को जहन्नम से बचाएं, और दूसरी जिम्मेदारी का अल्लाह ने जिक्र फरमाया कि अपने बाल बच्चों अपने घर वालों को जहन्नम से बचाओ, उसको कैसे बचाएंगे? ये एक बड़ा सवाल है, ये एक बड़ा सवाल है, और सवाल ऐसा है कि रब्बुल आलमीन भी सवाल करेंगे। जिस दो जिम्मेदारी अल्लाह ने सौंपी है ना, अल्लाह ताला इसके बारे में सवाल करेगा, इसकी दलील क्या है? सुनिए हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा फरमाया कि कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयतिही, है ना, अर्रजुल राइन फी अहलिही व हुवा मसूलुन अन रईयतिही वल मरातु राइया फी बैत ज़ौजिहा व हिया मसूला अन रईयतिहा व कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयतिही। आप सल्लम ने हदीस बयान फरमाई कि हर आदमी जिम्मेदार है और उसकी जिम्मेदारी के बारे में सवाल होगा जी। फिर आपने तफसील बयान फरमाई कि मर्द क्या है, घर का जिम्मेदार है, उसकी जिम्मेदारी के बारे में पूछा जाएगा, औरत भी अपने शौहर के घर का जिम्मेदार है, उसे पूछा जाएगा, सवाल किया जाएगा। अल्लाहु अकबर। ऐसे ही नहीं अल्लाह रब्बुल आलमीन छोड़ देंगे, है ना, हम गार्जियन बने हुए हैं और कोई फिक्र नहीं है, घर घर में दयूसियत है, घर में बुराइयाँ हो रही हैं, हमारे लड़के लड़कियाँ नमाज तक नहीं पढ़ते और मोबाइल पर फिल्मी गाने चल रहे हैं, सब कुछ हो रहा है, ये क्या है? दयूसियत है, दयूसियत, उसको दयूस कहते हैं, ऐसा आदमी जिसको मालूम है घर में क्या हो रहा है और फिर उसको बर्दाश्त करता है, नहीं कुछ टोकता है,
तो ऐसा शख्स दयूस है, और दयूस के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, दयूस जन्नत में नहीं जाएगा, दयूस जन्नत में नहीं जाएगा। तो बहरहाल मेरे भाई, हम लोग गार्जियन हैं, जो लोग भी घर के गार्जियन हैं वो जिम्मेदार हैं, और घर वालों के बारे में पूछा जाएगा, बाल बच्चों के बारे में, तुम्हारी बीवी कैसी थी, और तुम्हारे बाल बच्चे, तुम्हारी लड़की लड़कियां और तुम्हारे लड़के कैसे, पूछा जाएगा जी। और इतना ही नहीं, एक हदीस में आपने ये फरमाया कि मा मिन अब्दिन यस्तरीहिल्लाहु रईयतन व यमूतो यौम यमूत व हुवा गाशुन लिरईयतिही इल्ला हर्रम अल्लाह अलैहि जन्ना। सुन लीजिए इस हदीस को मेरे भाई, सो ये नहीं कि जिस बंदे को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नगरा बनाया, जिम्मेदार बनाया, और वो आखिरी उम्र तक वो धोखा दे रहा है, अपने मातहतों को धोखा दे रहा है, तो अल्लाह ने उसके ऊपर जन्नत को हराम कर दिया है जी। मामला आसान नहीं है। देखिए इस हदीस में, सही हदीस है ये, है ना, इस हदीस में आपने फरमाया, हम लोग समझते हैं गार्जियन है बस होकर खिला पिला रहे, यही कम है, यही समझते हैं, नहीं, खिलाने पिलाने के साथ साथ उनकी तालीम, उनकी तरबियत, उनको भलाई का हुक्म देना, बुराई से रोक देना, ये हमारी जिम्मेदारी है जी। अगर हम नहीं करते हैं तो दयूसियत है। और इस हदीस के जद में आएंगे कि अल्लाह ने ऐसे शख्स पर जिसको घर का जिम्मेदार बनाया है ना, और वो धोखा दे रहा है ना, अपनी जिम्मेदारी को नहीं अदा किया, ऐसे शख्स पर अल्लाह ने जन्नत को हराम कर दिया जी। तो बहुत बड़ी जिम्मेदारी है हमारे ऊपर। अब मैं सवाल करना चाहता हूँ, जिम्मेदारी की अहमियत हम लोगों ने समझ लिया, अब हम अपनी औलाद को कैसे राह रास्त पर ला सकते हैं, इस जिम्मेदारी को कैसे निभा सकते हैं, इसको जानना चाहिए जी। तो मैंने कुछ चीज़ें नोट की हैं अपने दिमाग में, है ना, अपनी समझ से मैंने जो नोट किया, सबसे पहली चीज़ क्या, हमारी जिम्मेदारी कि इनको कुरान और सुन्नत की तालीम दी जाए, दीनी तालीम से रोशनास कराया जाए जी। अगर हम जहन्नम से बचाना चाहते हैं अपनी फैमिली को, अपने घर वालों को, तो सबसे बड़ी जिम्मेदारी हमारी क्या है कि हम इनको दीनी तालीम दें जी। अब आप कहेंगे इसकी क्या दलील है, तो मेरे पास दलील इसकी है। दलील क्या है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, आपने फरमाया कि मन सलक तरीकन यतलबु फीह इल्मन सहलल्लाहु लहु तरीकन इल जन्ना, कि जो शख्स इस दीन को सीखने के लिए, इस दीन का इल्म हासिल करने के लिए निकलता है, तो अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत की राह को आसान कर देता है। देखा आपने, जन्नत की राह को आसान कर देता है। ये हदीस बिल्कुल वाज़े तो बताती है कि जहन्नम से बचाने के लिए और जन्नत की राह को आसान करने के लिए जो चीज़ आपने बताई वो क्या है, दीन का इल्म, दीन का इल्म है जी। और ये तो आप मैंने मारूफ है, सुना है कि तलब फ़रज़तुन अला कुल्ली मुस्लिम, कि इल्म का हासिल करना हर मुसलमान पर क्या है, चाहे मर्द हो या औरत, फ़र्ज़ है कि नहीं, तो एक फ़र्ज़ है ये, तो सबसे बड़ी चीज़ तो फरीज़ा है जिसको हमें अदा करना है। और दूसरी चीज़ ये है कि जहन्नम से बचाने के लिए, जन्नत की राह को आसान करने के लिए अल्लाह ताला, अल्लाह के नबी ने ये नुस्खा बयान किया, ये नुस्खा बयान किया है ना। और तीसरी चीज़ ये है जिसे किसी को इनकार नहीं हो सकता कि इस इल्म, ये इल्म क्या है, रोशनी है, इस इल्म के बगैर हम दीन और शरीयत पर सही अमल नहीं कर सकते। अगर अपने दिल से पूछिए, हकीकत में कोई भी देखे, अकल आवला आदमी सोचे, तो कभी भी वो दीन और शरीयत पर कभी भी एक जाहिल आदमी सही अमल नहीं कर सकता। अगर किसी कोई चीज़ उसको बता दी गई उस पर अमल कर रहा है, दूसरी चीज़ में वो खाई में गिर सकता है, बहक सकता है, अब बहक जाता है। लेकिन एक आदमी जो उसने किताब व सुन्नत का इल्म हासिल किया, वो कोई भी काम चाहे कम करे ज़्यादा करे, वह इल्म की रोशनी में करेगा जी, तो फिर वो जहन्नम से यकीनन बचेगा। तो सबसे पहली चीज़ क्या है, दीन का इल्म हासिल करना। अब आप कहेंगे कि मौलाना साहब तो कह रहे हैं कि सब दीन का इल्म हासिल कराया जाए, सब बच्चों को दीनी तालीम सिखाया जाए, तो दुनिया की तालीम का क्या हाल होगा। सुनिए, यही गलत फहमी है, दीन की तालीम फ़र्ज़ है ना, तो दीन की तालीम जो फ़र्ज़ है, इसकी फर्जियत का मसला ये है
कि हर बच्चा या बच्ची इसको दीन की तालीम देना है। दीन की तालीम इतनी हो कि वो इस्लाम को जाने, इस्लाम के अरकान को समझ सके, ईमान को समझे, ईमान क्या चीज़ है, ठीक है, ईमान के अरकान क्या है उनको समझे, कलमा का माना समझे, कलमा का इक्तदा क्या है, तकाजा क्या है उसको समझे, समझ रहे हैं ना, इन चीज़ों को, हलाल और हराम को समझे, इतनी तालीम देना ज़रूरी है, ये तालीम फ़र्ज है ना। तो ये हर बच्चे हर बच्ची के लिए ये ज़रूरी है। तो इसलिए अगर आप चाहते हैं कि हम डॉक्टर बनाए, इंजीनियर बनाए या ऊंची से ऊंची कोई तालीम दिलाएं, दिला सकते हैं, कोई अर्ज नहीं है, लेकिन शुरू में बचपन में कुछ क्लासेस है ना, आपको अरबी क्लासें पढ़ानी होगी दीनी तालीम के लिए, कुछ क्लासों को खास करना होगा बचपन में, ताकि इन चीज़ों को वो सीख सके, और उसके बाद आप किसी माहौल में उसको ले जाएंगे तो इंशाअल्लाह दीन इल्म की रोशनी उसके साथ रहेगी और इंशाअल्लाह वो सही जगह पर कायम रहेगा। लेकिन अगर ऐसा नहीं करेंगे तो आपका लड़का डॉक्टर होगा जाहिल होगा, इंजीनियर होगा जाहिल होगा, आपका लड़का मास्टर होगा जाहिल होगा, है ना, आपका लड़का जो है ना कहीं किसी ऑफिस में होगा, कहीं कुछ होगा, लेकिन जाहिल होगा, इस्लाम की नज़र में जाहिल होगा, तो फिर आपने कैसे जहन्नम की आग से बचाया उसको, वो जाहिल है, वो क्या अमल करेगा, है ना, वो इल्म की रोशनी है ही नहीं उसके पास। और आपको जानकर खुशी होगी कि इस इल्म को कुछ क्लासें नहीं, जिन लोगों ने मुकम्मल क्लासें पढ़ी हैं, आलिम फाजिल किया है जी, अल्लाह पर भरोसा करके अल्लाह ने उनको महरूम नहीं किया है। क्या आप देखते हैं कोई आलिम भूखे मरता है, नहीं, वो दूसरे लोगों से गर्चे कम कमाता है लेकिन वो अल्हम्दुलिल्लाह उसके माल के अंदर और उसके बाल बच्चों में और उसके और चीज़ों में अल्लाह रब्बुल आलमीन की बरकत इस तरह से होती है कि वो अच्छे अंदाज में समाज का जिंदगी गुजारता है, और बल्कि उसकी तरह दूसरे लोग नहीं होते हैं, नहीं होते हैं। और एक और खुशी की बात बता रहा हूँ आपको, एक आलिम फाजिल करने वाला आदमी जिसको आप हम और आप बेकार समझ रहे हैं कि बेकार ही हो गया ये, वो बेकार नहीं हुआ। अभी आपको पता है ये जो इम्तिहान हुआ है, BPSC का इम्तिहान हुआ है ना, इसमें आपके करीब जामिया इब्न तैमिया के बच्चे 74 बच्चे कामयाब हुए हैं, लड़के लड़कियां 74, जिनकी तनख्वाह 50 से ऊपर होगी। क्या समझा हम लोगों ने, हम लोग बेकार समझते हैं, नहीं, अल्लाह के नज़दीक बहुत बड़ा दर्जा है, कई एतबार से दर्जा है। और ये भी जो है ना, आप समझ रहे हैं कि माशी दिक्कत हो जाएगी, इक्तसादी एतबार से कमज़ोर हो जाएगा, नहीं, ये तो अल्लाह का करम है कि मदरसा में पढ़ करके आलिम फाजिल करके अभी बच्चे जो है ना मास्टर और डॉक्टर और सब कुछ बन रहे हैं, सब कुछ बन रहे हैं। चुनांचे इस इम्तहान में कामयाबी इनको ज़्यादा मिली है, और मैंने बताया कि 74 की तादाद है, यानी जिनको जो मालूम है इसके अलावा भी हो सकते हैं। तो इसलिए आप मायूस मत होइए, इस दीनी इल्म की बहुत बड़ी बरकत है, ये दुनिया और आखिरत दोनों के लिए मुफीद है। इसलिए मैं कहा करता हूँ कि दोनों हाथ में लड्डू है, इस दीन को सीखने वाले के दोनों हाथ में लड्डू है। इसलिए मैं आप सबसे कहना चाहता हूँ, आप गार्जियनों से, कि अपने हर बच्चे को दीन सिखाइए, जी दीनी तालीम सिखाइए, उसके बाद जो बनाना हो बनाइए, लेकिन पहले ही सिखाइए। अगर आप चाहते हैं अपने अपने बाल बच्चों से आपको मोहब्बत है, आप चाहते हैं कि वो जहन्नम की आग से बच जाएं, तो ये करना होगा, नहीं अगर करेंगे आप तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की आपकी पूछोगी, यकीनन पूछोगी, इसमें कोई शुबा नहीं। एक चीज़ यह है दीनी तालीम, और अल्लाह के नज़दीक तो आपने बहुत सारी हदीसें सुनी होगी, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा, सबसे बेहतर इंसान कौन है जो कुरान सीखे सिखाए। लेकिन इसको कुछ नहीं लोग समझते हैं, उसको समझते हैं कि आलिम हो गया तो बेकार हो गया, नहीं, अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं कि सबसे बेहतर वो आदमी है जो कुरान सीखे और सिखाए तब, और जिसके साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जिसके साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन भलाई का इरादा करता है उसको दीन की समझ दे देता है, आप कहाँ जाइएगा, है ना। तो इसलिए जो है ना, इस चीज़ को आप जो है ना कीजिए, अगर हकीकत में आप अपने बच्चों से मोहब्बत करते हैं, इल्म दीन सिखाइए। दूसरी चीज़ क्या है सुनिए, दूसरी चीज़ यह है कि आप अपने बच्चों की सोहबत पर भी नज़र रखिए, बच्चे बुरी सोहबतों से बिगड़ जाते हैं, ये ज़रूरी है।
और हदीस से साबित है, मैं टाइम कम है इसलिए मैं हदीस नहीं जिक्र करना चाहता हूँ, लेकिन इस हदीस है बुरे साथी की मिसाल और अच्छे साथी की मिसाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया है। तो इसलिए आप बच्चों को तालीम दीजिए, दीनी तालीम, और दीनी तालीम के साथ साथ उन पर तवज्जो निगाह भी रखिए उसकी सोहबत कैसी है जी, और वो नमाज पढ़ता है कि नहीं पढ़ता है, नमाज पढ़ता है कि नहीं पढ़ता है, आता है घर तो किस कहाँ रहता है, इस पर ध्यान दीजिए। ऐसा नहीं कि मदरसे में दाखिल कर दिया दीनी तालीम हासिल करने के लिए आज़ाद हो गए हम, नहीं, आपकी जिम्मेदारी ख़त्म नहीं हुई, आपकी जिम्मेदारी ख़त्म नहीं हुई, उसकी सोहबत पर निगाह रखी कि गांव में आता है तो किसके साथ रहता है, ठीक है ना। इस्लाह की दूसरी सूरत है। तीसरी सूरत, सख्ती से उसको नमाज पढ़वाइए। हदीस में आया कि 7 साल का बच्चा हो जाए ना तो उसको नमाज पढ़ने का हुक्म दो, और 10 साल का हो जाए तो उसकी पिटाई करो कि नहीं पढ़ता, क्यों? अच्छा ये बताइए, सोचने की बात है, 7 साल की उम्र में नमाज, जिस तरह आपने फरमाया कि नमाज पढ़ने का हुक्म दो, रोज़ा रखने का हुक्म नहीं कहा, ज़कात देने का हुक्म नहीं दिया आपने, या किसी और अमल के बारे में नहीं कहा, नमाज के बारे में क्यों कहा? ये बहुत काबिल गौर बात है मेरे भाई, हमारा और आप गौर नहीं करते, सोचते बच्चा है छोड़िए ना, नहीं पढ़ा, सोया है सोने रहने दी, नहीं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान किस दलालत कर रहा है ना। और आज उसी का नतीजा है कि हम लोग जो है ना इस हदीस पर नहीं अमल करते हैं, वालेकुम सलाम, नहीं अमल करने की वजह से बच्चे बेनमाजी हैं जी। शुरू में हम लोगों ने समझा कि छोटा बच्चा छोड़िए ना, बाद में पढ़ेगा, नहीं, तो फिर नबी ने क्यों फरमाया कि 7 साल के बच्चे को नमाज पढ़वाओ भाई, और 10 साल का हो जाए तो पी जाओ उसको, क्यों फरमाया आपने? और हम समझते हैं कि शफकत मोहब्बत में के छोड़िए ना, बाद में पढ़ेगा, बाद में कभी नहीं पढ़ेगा, और नहीं पढ़ता है, पढ़ता है, बाद में आप कह भी नहीं सकते, और कहेंगे तो आपकी बात भी नहीं मानेगा, आप कहेंगे तो आपकी बात भी नहीं मानता, मानता है नहीं मानता है, बाप कहने से भी डरता है कि कहीं कुछ बोल ना दे। तो इसलिए मेरे भाई ये बहुत बड़ी पॉइंट है कि बच्चे को 7 साल की उम्र में नबी ने फरमाया कि नमाज पढ़ने का हुक्म, तो हुक्म देना है उसको, नमाज पढ़ाना है ना, लेकिन हुक्म ही नहीं देना है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या हुक्म दिया गया? वामुरहलक बिस्सलाह वस्तबिर अलैहा, है ना, नमाज का, अपने अहलोयाल को नमाज पढ़ने का हुक्म दीजिए और आप उस पर कायम रहिए। ऐसा नहीं कि हाँ बच्चे के बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया कि 7 साल का हो जाए तो नमाज पढ़ने का हुक्म दो और तुम ना पढ़ो। नबी को हुक्म दिया जा रहा है कि आप अपने अहलोयाल को नमाज पढ़ने का हुक्म दीजिए और आप नमाज पर कायम रहिए। तो इसीलिए गार्जियन की जिम्मेदारी है कि वो खुद नमाज पढ़ने का हुक्म दे बच्चों को, नमाज पढ़वाए, नमाज ना पढ़ने पे सजा दे और खुद पाबंदी से नमाज पढ़े जी। ये तीसरा नुक्ता है। चौथा नुक्ता, गार्जियन को चाहिए कि अपने बच्चों की इस्लाह के लिए दुआ भी करे जी, दुआ करना चाहिए उनकी इस्लाह के लिए कि अल्लाह हमारे बच्चों को नेक बना दे, कामयाब बना दे, हैं मुत्तकी परहेजगार बना दे, दीन और शरीयत के लायक बना दे, इसके लिए दुआ भी करना चाहिए, है ना। हदीस में आता है कि 3 दुआएं रद्द नहीं होती हैं, 3 दुआएं मकबूल होती हैं जी। पहली दुआ मजलूम की, मजलूम की दुआ रद्द नहीं होती अल्लाह के यहाँ जी। दूसरा मुसाफिर की दुआ, मुसाफिर दुआ करे अल्लाह उसको रद्द नहीं करता। और तीसरी बच्चे के लिए वालिदैन की दुआ। देखा आपने, तो अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा जन्नती बने, जहन्नम से दूर हो जाए, तो उसके लिए चौथा नुक्ता बता रहा हूं मैं। चौथा नुक्ता यह है कि आप उसकी इस्लाह के लिए, उसकी शराफत के लिए, उसके नेकबख्त के लिए आप जरूर खूब दुआ कीजिए, अल्लाह आपकी दुआ कबूल करेगा, ठीक है। चौथा नुक्ता यह है कि जब बच्चा बालिग हो जा रहा है तो उसकी किसी दीनदार लड़की से शादी कीजिए, दीनदार लड़की से शादी कीजिए। अगर आप कबीला का ख्याल करते हैं तो अगर आपके कबीला और आपकी बिरादरी में अगर नेक लड़की मिलती है तो कर दीजिए, कीजिए। लेकिन अगर आपकी बिरादरी में नहीं, दूसरी ही बिरादरी में कोई नेक लड़की मिलती है, दीनदार लड़की मिलती है, आप शादी कीजिए उससे। कहीं हदीस में नहीं है कि अपनी बिरादरी में शादी करो, कहीं नहीं है। आज आपको पता है कितनी लड़कियाँ पड़ी हुई हैं, और ख़ासतौर से शेख बरादरी के लोग जो अपने आप को बड़ा समझते हैं ना, शेख बरादरी के लोग अपने आप को बड़ा समझते हैं। ये बड़ा किसने बनाया है? किसी ने नहीं बनाया, खुद बड़े बनते हो, है ना। इसलिए कोई बड़ा नहीं है यहाँ, यहाँ कोई बड़ा नहीं है, बड़ा वही है जो सबसे अल्लाह से डरता है, वही बड़ा है,
जी। तो अगर कोई नेक लड़की मिलती है चाहे जिस खानदान की हो आप उसे शादी कर दीजिए, है ना। और रस्म रवाज से बचिए, सुन्नत के मुताबिक शादी कीजिए ताकि बरकत होगी। अभी आपकी शादी के बारे में सब कुछ सुन लिया आपने, सुन्नत की पासदारी कीजिए, शादी में कोई खर्च नहीं है जी। बहुत हल्की फुल्की चीज़ होती है, कहीं भी शादी किसी वक्त शादी हो सकती है, है ना, किसी वक्त निकाह हो सकता है। और आप रुख्सत कीजिए बच्ची को, कोई ना लेन देन ना कोई रस्म रवाज कुछ भी नहीं, सुन्नत मुताबिक शादी कीजिए, उसका असर पड़ेगा, उसका असर पड़ेगा जी। और उस लड़की से अभी आपने सुना ना सुकून, उसी लड़की से सुकून, लड़के को सुकून सुकून मिलेगा जो शादी का मकसद है, है ना। तो ये कुछ नुक्ते थे जिनको मैंने जिनकी मैंने वजाहत की है, और भी हो सकते हैं बच्चों की सलाह के लिए और अपने अहलोयाल को जहन्नम की आग से बचाने के लिए। मेरे भाई आखिर में मैं ये दुआ करना चाहता हूँ और आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ कि आप इन बातों पर तवज्जो दीजिए। और यही हकीकी मोहब्बत है बाल बच्चों से, यही मोहब्बत है। खिलाना पिलाना तो है ही है, वो हमारी जिम्मेदारी है, लेकिन अगर हकीकी मोहब्बत है तो आप ये चाहेंगे कि हमारा बच्चा या हमारी बच्ची जहन्नम की आग से बच जाए, अल्लाह अकबर, उस आग से जिसकी सिफत मैंने बयान की। अल्लाह से मेरी दुआ है कि रब्बुल आलमीन हम सबको अमल की तौफीक नसीब फरमाए, और जो बातें भी किताब व सुन्नत की रोशनी में कही गई हैं अल्लाह ताला उन सबको हम सर आँखों पर रखने की तौफीक अरजानी नसीब करे। आमीन। वसल्लल्लाहु अला नबी वसल्लम।